अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज हमारे पास टेक्नो का एक मोबाइल आया है। पाकिस्तान से भाई लेके आया है। आज मैं इसके ऊपर इसका मॉडल नहीं लिखूंगा। जो दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट में इसका मॉडल लिख के दिखाएं। कौन कौन गैस कर सकता है पता चले। ये टेक्नो का मॉडल है दोस्तों। इसका चार्जिंग जैक ख़राब था तो इसका मैं चार्जिंग जैक चेंज करते हैं। ये मोबाइल फर्स्ट टाइम ओपन हो रहा है। दोस्तों अब स्क्रू ड्राइवर की मदद से मैं इसके स्क्रू खोलता हूँ। उतनी देर में आप मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दें। और फेसबुक पे जो दोस्त वीडियो देख रहे हैं वो मेरे पेज को फॉलो कर लें और साथ साथ बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो यूट्यूब पे और फेसबुक पे तमाम दोस्तों को नोटिफिकेशन उसका मिल जाए, न्यू आने वाली वीडियो का। ये दोस्तों नीचे इसके ब्लैक टेप लगाई होती है। ऊपर वाली साइड पे भी देखें स्क्रू के ऊपर ब्लैक टेप लगी हुई है। तो हमें ऊपर वाली साइड खोलने की ज़रूरत नहीं है, नीचे वाली साइड ही सिर्फ खोलेंगे। दोस्तों आज न्यू मोबाइल जो मैंने लिया है S23 अल्ट्रा, उसके अंदर ये वीडियो बना रहा हूँ। इसका रिज़ल्ट कैसा लगा है ये भी आप दोस्त मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। ये दोस्तों इसका वाइब्रेटर फिक्स था तो उसके मैंने सोल्डर की मदद से उसके टांका को उतार दिया। अब इसे फ्रेम से बाहर निकाला है। ये इसका चार्जिंग सर्किट पूरा, इसको क्लिप करते हैं और हीट गन की मदद से चार्जिंग जैक को उतारते हैं। इसका माइक आईसी वाला नहीं है इसलिए इसकी इतनी परेशानी नहीं होती। ये दोस्तों हीट देने से बआसानी इसका चार्जिंग जैक बेस से बाहर आ गया। अब इसके पॉइंट्स को साफ़ करते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा पेस्ट लगाते हैं। पेस्ट लगाने से जो एक्स्ट्रा सोल्डर है वो बआसानी उठाया जा सकता है। ताकि चार्जिंग जैक की बेस की जगह अच्छी बन जाए, उसके सुराख खुल जाएं ताकि उसके अंदर चार्जिंग जैक बआसानी फिट हो सके। ये देखें इसने सारा सोल्डर उठा लिया। अब इसका चार्जिंग जैक तलाश करते हैं। दोस्तों मैं जो भी काम करता हूँ आपके सामने करता हूँ, कहीं वीडियो स्किप नहीं करता ताकि आप लोगों की आंखों में धूल ना झोंकी जा सके। क्योंकि अक्सर हमारे भाई वीडियो स्किप कर देते हैं, असल चीज़ दिखाते नहीं हैं। ये चार्जिंग जैक के पॉइंट को भी हल्का हल्का सोल्ड कर लिया करें ताकि बाद में इसकी फिटिंग में आसानी हो जाती है। इसके ऊपर चार्जिंग जैक के पॉइंट के ऊपर थोड़ा सा सोल्डर एक्स्ट्रा लग गया था, उसे उठाते हैं सोल्डर पिकर की मदद से।
इसकी चारों कॉर्नर को पहले अच्छे से सोल्ड करते हैं ताकि चार्जिंग जैक अपनी प्रॉपर फिटिंग में आ जाए। इसके बाद इसके बैक पॉइंट्स के ऊपर हल्का सा सोल्डर लगा के उनको सोल्ड करते हैं। साथ साथ थोड़ी सी ऊपर पेस्ट भी लगाते हैं ताकि टांका जितना भी मज़बूत लग सके उतना ही बेहतर है। थोड़ी सी पेस्ट, बस ज़रा सी पेस्ट, ज़्यादा पेस्ट नहीं लगाते। ताकि प्लास्टिक भी पिघले ना और हमारे पॉइंट अच्छे से फिटिंग में आ जाए। दोस्तों अच्छे से इसके पॉइंट सोल्ड हो गए हैं। अब इसको थोड़ा सा साफ़ कर देते हैं, जो एक्स्ट्रा केमिकल था पेस्ट वो उतर जाए। चार्जिंग जैक प्रॉपरली लग गया। अब इसको फ्रेम के अंदर दोबारा फिट करते हैं और इसके वाइब्रेटर के पॉइंट को दोबारा सोल्ड करते हैं। ये वाइब्रेटर के पॉइंट को सोल्ड करते हैं। ये एंटीना वायर थी, उसको प्लग किया मैंने। इसको इसके फ्रेम के साथ फिटिंग में लाते हैं। अब इसके सारे स्क्रू फिट कर देते हैं और फिर बाद में इसको मुकम्मल फिट करने के बाद चार्जिंग पे लगा के आपको चेक कराते हैं। दोस्तों आपने कमेंट्स में मुझे इस टेक्नो के मोबाइल का मॉडल लाजमी बताना है। ये देखें दोस्तों, मोबाइल चार्ज होना स्टार्ट हो गया।